हाँ हाँ, हाथ न डालो, हाथ नहीं, हाथ नहीं। वहाँ जाओ, कबूतर के पास जाओ। बोले हाँ मेरा बाबू, आ जाओ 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 आ जाओ। हाँ, इसमें हाथ मत डालो। हैं? हाथ नहीं डालती है, बुरी बात है, ठंडे हो जाएंगे, तबीयत खराब है तुम्हारी। देखो वीडियो बनवा रही है और पानी को मने कर रहा हूँ, तो जो हो कर रही हो गुस्से हो।